अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल। उम्मीद है सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। और ये गाड़ी में हमने लगाया TPMS टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम। ये इसकी किट है, ये हमने लगाई है USB में, एंड्रॉयड की USB में। ठीक है, ये इसका सॉफ्टवेयर है TPMS का। तो ये अभी चारों टायरों का प्रेशर बता रहा है। एक में 21 PSI हवा है, एक में 28 है, एक में 28 है और एक में 29 है। ठीक है, ये 4 सेंसर लगते हैं और ये किट लगती है। किट लगा देनी है हमने USB पोर्ट में, और सेंसर जो है वो मैं आपको दिखाता हूँ। वो सेंसर लगे